महादेव दोस्तों, ये जो रास्ता है केदारनाथ मंदिर जाने का है, जो इस साल बादल फटने से पानी में बह गया था। उत्तराखंड के लोगों ने कड़ी मेहनत से इस रास्ते को बहुत ही जल्द बना दिया और हमें उनकी कड़ी मेहनत के कारण केदारनाथ बाबा के दर्शन करने का मौका मिला। उत्तराखंड के लोग बहुत ही मेहनती होते हैं। उनकी मेहनत के लिए उन्हें सलूट है। उनकी मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है। हर हर महादेव दोस्तों।